सब रीले बनाने में टिकल है दुनिया। यार इसीलिए लोग आता है बाबू, हाँ, रील के लिए आता है। इसीलिए लोग आ रहा है। रुकिए ना, पहले रील तो कंप्लीट होने दीजिए यार। एकदम लगता है रीलो आज बनाने दीजिएगा कि नहीं तो समझ नहीं। रील बनाएंगे, फोटो खींचेंगे, यही सब करने के लिए तो आते ही हैं यार। बन रहा है कि नहीं कुछ